तो दोस्तों स्वागत है हमारा आज की इस वीडियो में। और आज का वीडियो इतना जबरदस्त होने वाला दोस्तों कि आप यकीन नहीं कर सकते। वैसे थंबनेल में देखकर पता चल गया हो कि आज हम बनाने वाले हैं वैक्यूम क्लीनर। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए और देखिए पूरा वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं दोस्तों वीडियो के अंत में। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को और बनाते हैं वैक्यूम क्लीनर। तो दोस्तों वैक्यूम क्लीनर बनाने के लिए पहले हम मेरे पास एक बोतल है, सारा सामान हम इकट्ठा कर लेते हैं। पहले इसके लिए बोतल चाहिए होगी, बोतल ले ली हमने। फिर इसके लिए चाहिए एक नली जो कि वैक्यूम का काम करेगी, और ये छोटा सा नली का पीस है, ये भी हमारे इसके काम आएगा। और फिर हमारे काम आएगी ये बैटरी, ये भी चाहिए होगी हमें। फिर इसके अंदर लगाएंगे हम एक पंखा, और उसके बाद में हमारे पास एक मोटर है जो कि पंखे को घुमाएगी। तो दोस्तों जो मेन सब आइटम है जो कि वैक्यूम क्लीनर के काम में लगेंगे, ये है वो सारे सामान। तो दोस्तों जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस प्रोजेक्ट को। दोस्तों वैक्यूम क्लीनर बनाने के लिए हमें सबसे पहले इस बोतल को काटना पड़ेगा। दोस्तों हमने इस बोतल को काट लिया है, और अब इस बोतल को हम करेंगे, इसके अंदर लगाएंगे। पहले इस बोतल को भी यहाँ रखते हैं। सबसे पहले इस बोतल के अंदर ये मशीन का आइटम सेट करेंगे। ये थोड़ा बड़ा है तो इसको हम काट लेते हैं। दोस्तों हमने इसको काट लिया है अच्छे से। ये अच्छे से इसके अंदर फिट हो गया। अब इसके अंदर डालते हैं मशीन को। पहले इसके अंदर बनाते हैं वायर। ये ले लिया दोस्तों। अब इस मशीन को करेंगे इसके अंदर फिटिंग। अब इसको डालेंगे इसके अंदर।